Nagin. Yeah. Yay. Wow. female. Oh my god, wow. Yeah. Wow, I would have never guessed. That's एक रास्ता. पतली गली. गली. गलियां. गली. यार boy यार. That's 4 words. Happy New Year. New Year. Year. Happy. Student of the year यार. Lionsgate play dating के लिए available. Kunal sir, was it challenging to bring this concept on OTT platform? Not really, because I think जब हमने स्क्रिप्ट पढ़ी थी, स्क्रिप्ट पर जब हमने मिलके राइटर्स के साथ काम किया था, मतलब when I sat with the writers and all, we understood कि this is going to be something that is genuinely different, out of the box, not going with what's happening, and trying to say something new in a fun way. So, and then when all the actors came on board, everyone came on board with that in mind. So there was no trying to convince anybody of anything. There was no trying to say, Acha, listen, don't forget we have to do this or we have to do that. Everyone knew what they were supposed to do. Everyone came prepared. तो जब आप तैयार होके आते हो, फिर डिफिकल्ट नहीं होता है. अभी हम सब यहाँ पर बैठे हैं. If you didn't have your questions ready, then you would have a problem. If you didn't have these chits and blackboard and all ready, they would say, अरे कोई blackboard लेके आओ, अरे कोई chits बनाओ, तब प्रॉब्लम होती है. जब आप प्रिपरेशन तैयारी के साथ आते हो ना, तब then you're thinking of how to make it better, how to go better than the script, how to go better than what you've thought of. And then it becomes filmmaking is only about collaboration. Collaboration के बगैर आप कुछ नहीं कर सकते. मैं सोचूंगा A, Lara will think B, he'll think C, she'll think D, and together A plus B plus C plus D will come out with that much more than what we've got. So it has to be cool, and not just actors and director. Locations, costumes, art, camera, sound, सब लोग मिलके, you come out with something which adds to everything, and everything becomes a layer. So it just helps, and you have to keep just guiding all the departments as a director and say, okay, let's do this. But you have to listen to what they're saying, because everyone has come with some thought process. So was it difficult? No, I had a great time doing it, because that's my process. I don't know how someone else functions, but I like functioning like this, and then it makes it easier. Lara ma'am, what made you choose this script? मतलब आपका जो किरदार है, लोग देख के वाओ, ये पहले बोल रहे और फिर ओ अच्छा ऐसे भी है. So this is the process, मतलब जो think कर रहे लोग. So what made you choose this script? एक तो मेरी एक ऑब्जर्वेशन है कि अगर कुणाल डायरेक्टर नहीं थे तो मैथ्स टीचर ज़रूर बनते. पहले इंटरव्यू में पता नहीं एज और समथिंग, उसकी एज और मेरी एज को ऐड करो, अभी A plus B plus C plus D equals, but इस प्रोजेक्ट को मैंने क्यों चुना? कई रीजंस के लिए. एक तो जब कुणाल ने मुझे इस प्रोजेक्ट के लिए अप्रोच किया था, तो मुझे इसकी जो कॉन्सेप्ट थी वो बहुत अच्छी लगी. ये भी चीज़ बहुत अच्छी लगी कि लायंस गेट प्ले जो हमारी प्लेटफॉर्म है जिस पे ये शो 26 नवंबर को रिलीज़ होगी, कि वो पहली बार इंडिया में फोरे कर रहे हैं, कदम रख रहे हैं, और उन्होंने एक ऐसे सब्जेक्ट को चुना जहाँ पे उनके तीनों कैरेक्टर में से एक जो मेन कैरेक्टर है शिनोवा और प्रतीक के साथ में, वो एक 40 साल की औरत है जो एक सिंगल मदर है, उसकी 18 साल की लड़की है. नॉर्मली इस एज ग्रुप पे स्पेशली महिलाओं पे बहुत ही कम सब्जेक्ट्स बनाई जाती हैं, और उनके रियलिटी में जो उनके रियल लाइफ में जो सर्कमस्टांसेस होते हैं, सिचुएशंस होते हैं, उन्हें भी लेके ज़्यादातर से ज़्यादा बातचीत नहीं होती है. तो मुझे पहली जो चीज़ अच्छी लगी वो ये थी कि ये सीरीज़ इन टॉपिक्स और इन सब्जेक्ट्स पे इस टाइप के किरदार को लेके बहुत ही मज़ेदार तरीके से, बहुत ही दिलचस्प, बहुत ही इंटरेस्टिंग फ़न तरीके से एक स्टोरी क्रिएट करने जा रही थी. और जैसे कुणाल ने कहा कि हमें कभी ऐसे नहीं लगा कि ये प्रोजेक्ट हमें दिया गया है और हमें बताया गया कि नहीं अभी तुम इसमें कास्ट किए गए हो तो आप बस ऐसे ही करो जैसे हम लोग बोल रहे हैं. हमें मौका दिया गया एज एन एक्टर कि हम अपने विचार इस स्क्रिप्टिंग पे भी ले आएँ. तो एक
फीलिंग ऐसी हुई कि हम भी इस चीज़ में शामिल हैं, ये हमारा भी है, ये हम लोग भी इंक्लूडेड हैं। तो एक सेंस ऑफ इंक्लूजन जो था वो पहले से ही था। इसलिए आई थिंक जैसे आप पूछ रहे थे कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा, सबके लिए एक बहुत ही अनोखी, बहुत ही स्पेशल एक्सपीरियंस रही है, क्योंकि हमें लगता है कि ये सिर्फ लायंस गेट की प्रोजेक्ट नहीं है, या सिर्फ एक कुणाल कपूर वेब सीरीज़ नहीं, आज कुणाल कोहली वेब सीरीज़ नहीं है, लेकिन ये हम सब की एक सीरीज़ है। ये हम सब ने अपना हिस्सा दिया है इसमें, ये तो एक ओनरशिप है इस पर। Yeah, so that I think was in a nutshell why I chose the project. वेल आपकी बातों से तो पता चल रहा है कि इट इज़ अमेजिंग और पीपल आर लुकिंग फॉरवर्ड फॉर इट। टीम ए एंड टीम बी में डिवाइड होगा दिस वन। सो देयर इज़ वन मूवीज नेम दैट वन, या, और आपको वो पढ़ के कुछ ड्रॉ करना है एंड दे बोथ विल गेस। सो दिस इज टीम इन, या, यू हैव टू गेस एंड यू हैव टू शो टू द कैमरा आल्सो। Yeah. अरे make it pointy. Make it something like that. अच्छा ये and Movie name. movie name. Sam Movie Seed is name. a movie. Yes, Movie name. yes. Nagin. Yeah. Yeah. Wow. Someone female. Wow. Yeah. Wow. I would have never guessed. That's right. I would have never guessed. Sorry, bad drawing, but I think I give. I'm very good at drawing. That's awesome. This is. That is awesome. You have to draw it. Let's मैं ड्रॉ नहीं कर अच्छा, सकती मैं करता हूँ draw. हाँ, कर दिखा दो पहले। हाँ, चलो, इसमें कुछ है नहीं जा रहा। पतली गली पतली गली पतला गला पतला रास्ता। पगडंडी पगडंडी। पतला है क्या? पतला घड़ी नहीं है। रास्ते के उस पार उस साइड लेफ्ट हैंड राइट You have a time बीच limit का too. रास्ता। एक साइड रास्ता का राइट साइड। हाईवे एक रास्ता। पतली गली गली। गलियां। गली। इंसान। गली। Time up. गली। Time up. अरे यार boy यार. ये लड़का था। गली बॉय ये ऐसे इंग्लिश हिंदी बताते ना थोड़ा। क्या है वो boy है और गली boy. ये है ये तो है ही गली बॉय ये रास्ता है ये गली है ये गली बॉय Okay, so next one. एक और Yes. Oh my God. एक और I'm so bad. I'm really bad at I'm drawing next. this. Please draw next. ओके नहीं, you did well. दिस इज अ वेरी टफ वन हां क्या? ये बहुत क्या tough है? one क्या? है, मुझे देख। तो दिखाओ। I think he's being sarcastic. You can't do mathematics. No. बंद करो अपना। अरे चार रास्ता. चार रास्ते। चार चौराहा। पैसे। वेट हिंदी इंग्लिश क्या था? रोटी कपड़ा हिंदी इंग्लिश. ओके। डॉलर। Cloud. Sky. धन. पैसा. अरे इंग्लिश में है। अरे sorry. मनी। Money heist. मेरा सपना मनी। मेरा मेरा- सपना। मेरा. सपना मेरा मनी। सपना मनी। मेरा सपना मनी। Okay, now this word, okay? This अपना you've got. सपना मनी। Correct. कुनार, I think we're good. See? कुनार, No, So I this should is try. dream No, money. no, she This is is good. landscaping. अपना yeah, सब money money. her guessing is actually I very suck. good. एक और है. हाँ, Yeah. लारा मैम को एक और. ड्राइंग करना है. Okay, oh I my think you god. want to clean that because Artist it's needs to guess now. Yes. This is the film. Lara's But drawing अपना सबका style. money money is the tough one. She guessed. That's a mask. नहीं, कैमरा लग रहा है मुझे. ऐसा नहीं. There is a time limit too. Her drawing's quite fancy. Time limit है?
हाँ अरे ऐसे करके तो दिखाओ. कोई अभी कैसे जो समझे? ये लाओ नो नो give नो up. नो शट अप गिव इट टू मी टाइमर नहीं हो सकता है New चुप year? कर। यार Year. सोचो तो ये सही तो हो गया, हाँ, और यार। 4 वर्ड्स है सोचो तो But वो पूरा क्या है वो? दो इंसान है. अब नहीं ड्रामा ये डम to शरारत draw. नहीं है Dictionary है. डिक्शनरी है अच्छा ये इसको कैसे Year. करते हैं Year. या बट ये डम शरारत नहीं है Year हो सकता है, यार भी हो सकता है. नहीं year ही है. Year है. यार है कि year है? Year है. Year है. Year. Which film title ends with year? Happy New Year. नहीं, that's year. 4 words. Happy New Year. New Year. Year. Happy. Year. टाइम अप चार words है. Student of the year, बोलो यार. तो सही तुम अरे यार. वेल इट वॉज वेरी मच इंटरेस्टिंग एंड फन टॉकिंग टू यू गाइज. जाते जाते अपने फैंस को क्या कहना चाहोगे? प्लीज शो देखिए 26 नवंबर को लायंस गेट प्ले पे हिकअप्स एंड हुकअप्स. हम ला रहे हैं एक बहुत ही मज़ेदार शो और ट्विस्ट एंड टर्न्स के साथ, हिकअप्स और हुकअप्स के साथ, स्टारिंग लारा दत्ता, माई सेल्फ शिनोवा, डायरेक्टेड बाय मिस्टर कुणाल कोहली. अच्छा, और लायंस गेट प्ले ने तो आपको इजी एक्सेस के लिए लायंस गेट हैज हुक्ड अप विद Amazon to show you the show on Amazon as well. Lionsgate Play has also hooked up with Apple TV. So Lionsgate is also available on Apple TV, and Lionsgate Play has also hooked up with Jio. So it is on Jio as well, and Airtel. So it is there everywhere. लायंस गेट प्ले डेटिंग के लिए अवेलेबल है. Well, thank you so Thank much for you. joining us on Bollywood Now and all the best for them. Thank you. Thank you so much. Thank you so much.